प्लीज़ फुल वॉच। आज हम दोनों एक साथ फिर से जंप करने वाले हैं। तो चलो करते हैं शुरुआत। तुम उधर चले जाओ थोड़ा सा ताकि मैं आ पाऊँ। तो चलो पहले एक कुर्सी के ऊपर चढ़ते हैं, तो फिर ऐसे पैर रखेंगे। इधर आप आगे हैं तो आप छलांग मारेंगे हम दोनों एक साथ। ओए बाइक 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 पूरा अब ये वाला प्लान है मेरा। तू इधर मार, मैं इधर। तो मैं इधर ही मारूंगा ना, तू उधर मारेगा। हाथ पकड़ के नहीं करते ना। नहीं, हाथ पकड़ के करेंगे। ये मेरा प्लान है, ठीक है। अब तेरा भी प्लान हो। चलो गाइस, हम अलग अलग करते हैं। तो सबसे पहले कौन मारेगा? दोनों एक साथ हाथ पकड़ के करोगे फिर। चलो हाथ पकड़ो। अभी मैं गया तो दिक्कत हाथ पकड़ के खींच ले आया मुझे। इस वीडियो को लाइक जरूर करना, वीडियो को शेयर भी कर देना और सब्सक्राइब कर देना। ऐसा रखना सब्सक्राइब का बटन, बेल आइकन दबा देना। ये देखो, कितना बड़ा बन गया। मुझे से समय लगता अगर मैं डॉगी होता। ये फिर दोबारा से इसी तरह रेत लगा के जानी है, ठीक है? नहीं नहीं। हाँ।